हेलो गाइस, तो देखिए ये फ्रीजर फ्लैश कर रहे हैं। ये देखो किस कदर ऑयल निकल लिया है इसके अंदर। ये नाइट्रोजन डाल लगा के हम फ्लैश कर रहे हैं इसको। ये देखो ऑयल ही ऑयल कर दिया नीचे तक। क्या माच होती है इनने भाई साहब। ये कूंडों की पूरी बन जाती इसमें। ना हमारी तो रमजानों नाराज की निकाल लिया। पूरा रमजानों का जो है ना, वो रमजानों का कह रहा कूंडे हो जाते इसमें। ये देखो सलमान साहब ही हमारे ये कर रहे हैं। ये देखो ये ऐसा देखा है ऑयल किसी में निकलता भाई। कुछ खतरनाक ऑयल निकल लिया है ये। 1 किलो तो गिर गया नीचे ये। और दिखाओ एक बार और मार के जरा इन्हें। ये चलो गाइस ठीक है फिर।